ट्रेन के इंजन के नीचे घुसकर 190 किलोमीटर का सफर, वीडियो वायरल। सफर करने के लिए लोग क्या क्या जुगाड़ लगाते हैं, आपको बताते हैं। ताजा मामला बिहार राज्य का है, जहां पर एक शख्स ने ट्रेन के इंजन के नीचे छिपकर 190 किलोमीटर का सफर तय कर लिया है। रेलवे स्टेशन पर पानी मांगने की आवाज आई तो आरपीएफ और लोगों की मदद से उसे खींचकर बाहर निकाला गया।